बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ़ यू। आई एम फ्रॉम लेजेंड इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट एंड साइंसेस फ्रॉम मुल्तान। दिस इज़ द लेक्चर नंबर 7। द डिपार्टमेंट इज़ द बीएस इंग्लिश फर्स्ट सेमेस्टर एंड द सब्जेक्ट इज़ मॉर्फोलॉजी एंड सेंटेक्स। टूडेज़ द टॉपिक इज़ सेंटेक्स एंड इमीडिएट कॉन्स्टिट्यूएंट एनालिसिस। माई नेम इज़ इकरा खान। Now let's start the topic syntax and the detail note on a syntax. Syntax, इसको read out करेंगे, इसकी whole definitions को। In linguistics, the study of the rules and govern the ways in which words combine to form phrases, clauses and sentences. Syntax is one of the major components of grammar. Syntactic classes of words are traditionally called parts of speech. English has 8 parts of speech: verb, noun, adjective, articles, adverbs, pronouns, prepositions, conjunctions and interjections. Parts of speech are based on different syntactic clauses. Syntactic functions not concrete extra linguistic meanings. Different syntactic clauses can have the same concrete meaning and differ only in their ability to combine with other words. The sky, darkness, the darkening of the sky, a dark sky, the darkness of the sky. ये देखें इस तरह से, यानी हम combine कर देते हैं इन words को, उनको use कर रहे होते हैं हम different parts of speech में, different ways में। तो ये उनके examples हैं। और अब हम जो आते हैं syntax की तरफ ही जी। The basic unit of syntax is not the word but the syntactic atom defined as a structure that fulfills a basic syntactic function. Syntactic atoms may be either a single word or phrase that fulfills a single syntactic function. For example, Fido ate the bone, the dog. अब देखें इसमें फिडो जो है वो द डॉग एट द बोन, द बिग येलो डॉग एट द बोन। इस तरह से इनकी डिफरेंट एग्जाम्पल्स दी गई हैं। अब देखें फिडो एट द बोन, द डॉग ये नाउन है, वहाँ पर भी नाउन है अंडरलाइन। अब द बिग येलो डॉग, यहाँ पे एडजेक्टिव भी आ गया। आवर डॉग डैट वी रेज्ड फ्रॉम अ पपी, अब इसमें फ्रेज आ गई है एट द बॉन। एलिमेंट्स विद सिंटैक्टिक इक्विवेलेंस ऑल बिलोंग टू द सेम टाइप ऑफ सिंटैक्टिक एटम। एन पी यानी नाउन फ्रेज, वी पी यानी वर्ब फ्रेज। A language also contains specific rules for properly connecting syntactic atoms to form sentences. These are called phrase structure. ठीक है, इसको हम phrase structure कहते हैं। phrase structure rules, ठीक है, उसको कहते हैं phrase structure rules. The sentence the big yellow dog ate the bone is well formed because it is uses the parts of speech in a way that conforms to the rules of English syntax. Within traditional grammar, the syntax of a language is described in terms of taxonomy. अब taxonomy क्या है? For example, classificatory list of the range of different types of syntactic structures found in the same language. The central assumptions underpinning syntactic analysis in traditional
ग्रामर इज डैट फ्रेजेज एंड सेंटेंसेज आर बिल्ट अप ऑफ अ सीरीज ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट। कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं सिंटैक्टिक यूनिट्स, ठीक है, यानी सिंटैक्स के छोटे छोटे यूनिट्स को जो है वो कॉन्स्टिट्यूएंट्स कहा जाता है। पार्ट्स ऑफ स्पीच भी इसमें इंक्लूड हो जाते हैं, सब चीज़ें जो है वो आती हैं। ईच ऑफ विच बिलोंग्स टू अ स्पेसिफिक ग्रामेटिकल कैटेगरी एंड सर्व्स अ स्पेसिफिक ग्रामेटिकल फंक्शन। गिवन दिस अजम्पशंस द टास्क ऑफ द लिंग्विस्टिक एनालिसिंग द सिंटैक्टिक स्ट्रक्चर ऑफ एनी गिविंग टाइप ऑफ सेंटेंस इज टू आइडेंटिफाई ईच ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट्स इन द सेंटेंस एंड फॉर ईच कॉन्स्टिट्यूएंट टू से व्हाट कैटेगरी इट बिलोंग्स टू एंड व्हाट फंक्शन इट सर्व्स। कि वो हर जो कॉन्स्टिट्यूएंट है वो हमें बताता है कि वो किस कैटेगरी से बिलोंग करता है और उसमें कौन से फंक्शंस जो हैं वो होते हैं। लेट्स एग्जामाइन सिंटैक्टिक रिलेशंस विद इन इंग्लिश सेंटेंसेज। One approach is to divide the word of a sentence into phrases defined as words closely associated within one another syntactically. This technique is known as parsing. ठीक है, इसको parsing कहते हैं। The most fundamental division is between subject and predicate. Of course, this is because we are cheating and ignoring sentence types that lack this. Type that lack this division. Phrases containing different parts of speech can serve one and the same function. For example, the big yellow dog ate bones. अब देखें इसमें subject and predicate क्या है। अब जैसे the big yellow dog ate bones, जैसे अगर होगा he ate the old bones, तो he जो है वो subject है और बाकी सारा जो है वो predicate है। तो इसी तरह द बिग येलो डॉग इसमें नाउन फ्रेज आ सकता है। द बिग येलो डॉग स्लेप्ट, द डॉग ग्रोल्ड एट जॉन। ग्रोल्ड एट जॉन क्या होगा, वर्ब फ्रेज, और ऊपर वाली द बिग येलो डॉग होगा नाउन फ्रेज। ईच ऑफ दीज सेंटेंसेस कंसिस्ट ऑफ अ सब्जेक्ट एंड अ प्रेडिकेट। फॉर द सिंटैक्टिक एनालिसिस ऑफ अ सेंटेंस द कॉन्स्टिट्यूशन The constituents are seen as hierarchies of interlocking smaller units of or constituents. At the bottom of the hierarchical levels is word, the smaller constituents. For example, a sentence can analyzed into a series of constituents such as noun phrase plus verb phrase. These constructions can be analyzed into further constituents. For example, noun phrase might consist of a determiner, जिसमें determiner होता है, जिसमें these, those, इस तरह के that, this के words जो हैं वो use हो रहे होते हैं, plus a noun, and such analysis can continue until no further subdivisions is possible. In the case of individual words, it can continue down to the level of particular morpheme. The major divisions that can be made within a constructions are known as the immediate constituent and the irreducible elements. Morphemes are known as the ultimate constituents. Thus, morphemes morphemes, words, phrases and clauses are all constituents of sentence, though all of them are not ultimate constituents. Ultimate constituents are only morphemes. अब देखें ultimate constituents जो होंगे उसमें सिर्फ और सिर्फ morphemes होते हैं, जबकि जो constituents होते हैं उसके अंदर ये तमाम sentences से related जो हैं वो चीज़ें include होती हैं। For example, words भी आ जाते हैं, morphemes भी होते हैं, phrases भी, clauses भी, यानी overall sentences के सारे parts आ जाते हैं, ठीक है, द इमीडिएट कॉन्स्टिट्यूएंट्स में। लेकिन अल्टीमेट कॉन्स्टिट्यूएंट में सिर्फ मॉर्फीम्स होंगे जी। कॉन्स्टिट्यूएंट एनालिसिस इज वन ऑफ द स्ट्रॉन्ग मेथड्स ऑफ द अल्टीमेट कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ अ सेंटेंस एंड देयर रिलेशनशिप विद वन अनदर। द कॉन्स्टिट्यूएंट आर नथिंग बट द मॉर्फीम्स और ग्रुप ऑफ मॉर्फीम्स
फ्रॉम अटरेंस सेंटेंसेस. इट इज द डिस्कवरी ऑफ दिस कॉन्स्टिट्यूएंट विच हैज़ कम टू बी नॉन एज इमीडिएट कॉन्स्टिट्यूएंट एनालिसिस और ICA. इसको शॉर्ट फॉर्म में जो है वो ICA और लॉन्ग फॉर्म में यानी ICA का है इमीडिएट कॉन्स्टिट्यूएंट एनालिसिस कहा जाता है. अब आपको पता चल गया है कि ये क्या है, यानी इन्हीं के एनालिसिस करना, यानी सेंटेंस को, वर्ब्स, फ्रेजेस को, ये फ्रेजेस की सारी टाइप्स को जो है और पार्ट्स ऑफ स्पीच को जो है वो इसमें डिस्कस किया जाता है. द टर्म वॉज इंट्रोड्यूस्ड बाय ब्लूमफील्ड इन 1993. ठीक है, यानी 1993 है ये. यहाँ पे इन्होंने थोड़ी सी मिस्टेक की हुई है. हु इलस्ट्रेटेड द वे इन विच इट वॉज पॉसिबल टू टेक अ सेंटेंस. जी आगे देखते हैं. इन ऑर्डर टू स्टडी द स्ट्रक्चर ऑफ अ सेंटेंस द स्ट्रक्चरल लिंग्विस्ट thought of dividing a sentence into its immediate constituents. For example, the principle involved was that of cutting a sentence into two, further these two parts into another two, and continue the segmentation till the smallest unit, the morpheme, was arrived at. This can be shown by taking a simple examples of sentence like that. अब आगे इसकी examples जो हैं वो बताई जाएंगी कि क्या examples जो हैं वो इसमें show होती हैं. अच्छा students, एक बात और आप लोगों को बता दूँ कि आप लोगों को इस तरह से थोड़ी सी problem होगी lecture में, because मैंने इसको hold किया हुआ है mobile को और साथ में book से जो है वो आपको बना जो है lecture बना रही हूँ, because ये एक अच्छा टॉपिक था जो मुझे बुक में ही मिला है. मेरे पास कोई PDF में ये वाले टॉपिक्स जो थे उसमें नहीं थे, तो इसलिए आई थिंक मैंने इसको बेटर समझा कि मैं आपको बुक में से ही जो है वो बना लूँ. बेशक इसमें मुझे भी थोड़ी डिफ़िकल्टी हो रही है, लेकिन थोड़ी सी आपको भी जो है वो फेस करनी पड़ेगी. लेकिन ये है कि इसमें लेक्चर ये वाला टॉपिक जो था वो बहुत अच्छे से दिया हुआ था, इसलिए मैंने आप लोगों को जो प्रेफर किया कि मैं इसी में से ही बनाऊँ. तो आई होप कि आप इस चीज़ को अंडरस्टैंड करेंगे और थोड़ी सी डिफ़िकल्टी के बावजूद जो है वो आप इसको अच्छी तरह से अंडरस्टैंड भी करेंगे और आपको समझ भी आएगी. इसके अलावा जो भी टॉपिक्स पर इसमें हैं वो ज़्यादा अच्छे और ब्रीफ दिए हुए हैं ज़रा डिटेल में, जबकि PDF में कोई भी या बुक्स पर मैं दूसरी में मैंने सर्च किया है, फाइंड किया, नहीं मुझे इस तरह के मिले जो टॉपिक इसमें था. तो आई हैव प्रेफर दिस वन. चलिए अब हम जो है वो नेक्स्ट पढ़ते हैं इसकी एग्जाम्पल्स. जी तो स्टूडेंट्स, ये हैं इसकी एग्जांपल्स इमीडिएट कॉन्स्टिट्यूएंट एनालिसिस की. अब देखिए मैं आपको बता रही हूँ, साथ साथ जो है वो इसको अच्छी तरह से अंडरस्टैंड करें. अ यंग गर्ल विद एन अम्ब्रेला चेज द बॉय. अब देखें इसमें ये एक सेंटेंस है. ठीक है, अब सेंटेंस में बेसिकली क्या होगा, नाउन फ्रेज, वर्ब फ्रेज. अब अ यंग गर्ल विद एन अम्ब्रेला ये हो गई नाउन फ्रेज, चेज द बॉय ये हो गया वर्ब फ्रेज. अच्छा अगर अब हम इसी सेंटेंस को जो है वो कॉन्स्टिट्यूएंट के अकॉर्डिंग करें तो वो इस तरह से होगा, अ यंग गर्ल विद एन अम्ब्रेला चेज द बॉय. अब ये सेंटेंस है, उसकी डिवीजन थोड़ी डिफरेंट होगी, जैसे सेंटेंस में डिवीजन होती है कि ये नाउन फ्रेज है, ये वर्ब फ्रेज है, इस तरह से, या सब्जेक्ट है या प्रेडिकेट है. लेकिन जब हम कॉन्स्टिट्यूएंट की बात कर रहे होते हैं तो कॉन्स्टिट्यूएंट्स में जी कॉन्स्टिट्यूएंट्स में अ यंग गर्ल विद एन अम्ब्रेला यानी इनको डिवाइड कर दिया जाता है. चेस्ड यानी ये वर्ब है, इसको अलग, द बॉय जो है इसको अलग कर दिया, ऑब्जेक्ट को, विद एन अम्ब्रेला जो है कॉम्प्लीमेंट है इसका, यंग गर्ल है सब्जेक्ट है, इस तरह से कॉन्स्टिट्यूएंट में थोड़ा सा और डिटेल में आ जाते हैं. लेकिन इमीडिएट कॉन्स्टिट्यूएंट अगर हम देखें तो इसमें और ज़्यादा जो है वो इस तरह आ जाएगा, अ जो है ये आर्टिकल है, यंग गर्ल एडजेक्टिव नाउन है, विद प्रेपोजिशंस है, एन अम्ब्रेला ऑब्जेक्ट है, चेज वर्ब है, ईडी इन्फ्लेक्शनल मॉर्फीम्स में आ जाएगा, द आर्टिकल बॉय नाउन, इस तरह से इसको डिवीजन किया जाता है. उसके बाद
अल्टीमेट कॉन्स्टिट्यूएंट देखें, यंग गर्ल एंड अम्ब्रेला, इसमें जस्ट सिंपल जो मेन चीज़ें होती हैं यानी मेन पार्ट्स ऑफ स्पीच पे फोकस किया जाता है, एडजेक्टिव नाउन यानी सिर्फ पार्ट्स ऑफ स्पीच देखे जाते हैं इसमें डिफरेंट, जिस तरह उसमें ईडी इमीडिएट और कॉन्स्टिट्यूएंट्स में ईडी इन्फ्लेक्शनल मॉर्फिम्स में आ गया, लेकिन ये पार्ट ऑफ स्पीच का पार्ट नहीं है, लेकिन अल्टीमेट कॉन्स्टिट्यूएंट में सिर्फ पार्ट्स ऑफ स्पीच को देखा जाता है बस। डिफरेंट मेथड शोइंग आईसी यानी इंस्टीट्यूट कॉन्स्टिट्यूएंट इमीडिएट कॉन्स्टिट्यूएंट, डिफरेंट मेथड्स आर यूज फॉर शोइंग द इमीडिएट कॉन्स्टिट्यूएंट, सम ऑफ दीज आर गिवन बिलो जी। इसके बहुत सारे जो बताए हुए हैं आपको थोड़े से जो इसके मेथड्स हैं उनको हमने नीचे जो है वो दिए गए हैं, इसको इस तरह से शो किया जाता है, सेगमेंटल यूजिंग वर्टिकल लाइन। दूसरा सेगमेंटल यूजिंग वर्टिकल लाइंस, अ यंग गर्ल विद एन अम्ब्रेला, इन सबको जो है वो वर्टिकल लाइंस में लिखा जाता है, जैसे कि ए से पहले फोर लाइंस लगाई हैं, फिर टू लाइंस लगाई हैं, फिर थ्री लगाई हैं, फिर थ्री, इस तरह से। और अगर हम देखें सेगमेंटल विद ब्रैकेट्स, तो इसमें ब्रैकेट्स यूज की गई हैं, अ यंग गर्ल ब्रैकेट एक ऑफ हो गई यानी यहाँ तक एक हुआ, विद एन अम्ब्रेला चेस्ड द बॉय, इस तरह से सेगमेंटल विद ट्री डायग्राम, थर्ड वाला ट्री डायग्राम मतलब विच इज द मोस्ट पॉपुलर रिप्रेजेंटेशन गिविंग इन फिग वन। अब देखें फिगर वन हम देख लेते हैं, ये इसके डी पार्ट है, रेक्टेंगुलर बॉक्सेस, रेक्टेंगुलर बॉक्सेस में देखें द मैन रैन थ्रू द पार्क, मैन थ्रू द पार्क, द पार्क और पार्क, इस तरह से इनकी डिवीजन कर दी कि यानी पहले मैन आ गया सब्जेक्ट प्रेडिकेट में है थ्रू द पार्क, फिर द पार्क उसको अलग देखा कि इसमें जो है वो ऑब्जेक्ट यूज़ हो रहा है, जस्ट पार्क को देखा, इसमें दी जो है वो हटा दिया गया, यानी इस तरह से वर्ड्स यूज़ किए हैं डिफरेंट बेस पे। इसके बाद है चाइनीज़ बॉक्स अरेंजमेंट, इसको इस तरह से लिखना है द मैन रेन दो द पार्क, ये डिफरेंट इसकी मेथड्स हैं, बट वर्टिकल मेथड जो है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जी। सिंटैक्स इज़ द कोर ऑफ ग्रामर, लिंग्विस्ट्स आर इंटरेस्टेड इन द पैटर्न्स अंडरलाइनिंग द सेंटेंसेस एंड इट्स कॉन्स्टिट्यूएंट्स एंड इन सिंटैक्टिक डिवाइसेस यूज्ड टू लिंक द कॉन्स्टिट्यूएंट्स टुगेदर एंड द रूल्स टेंड टू ट्रांसफॉर्म वन स्ट्रक्चर इनटू अनदर, कि इसमें एक स्ट्रक्चर से दूसरे स्ट्रक्चर जो है वो ट्रांसफॉर्म होता रहता है रूल्स को। ओके स्टूडेंट्स, हमने जो है वो आज इसको डिस्कस किया है, ये टॉपिक वैसे नॉर्मल है, ये इतना ज़्यादा लेंथी नहीं था, तो ये हमारा जो है वो कुछ ही मिनट्स में जो है वो कंप्लीट हो गया है, राउंड ऑफ जो है वो 20 मिनट्स के जो है वो राउंड अबाउट इसको कंप्लीट ये हो गया है। लेकिन अब इस टॉपिक को जो है वो मैं एक दफ़ा से सारा रिपीट कर देती हूँ कि हमने इसमें क्या पढ़ा। सबसे पहले तो हमने सिंटैक्स की डेफिनेशन पढ़ी है, इसको डिटेल में पढ़ा था कि सिंटैक्स क्या है, फिर हमने इसके प्रेडिकेट्स और वर्ब फ्रेज नाउन फ्रेज को जो है वो पढ़ा, एंड देन हमने इसके इमीडिएट कॉन्स्टिट्यूएंट्स को पढ़ा, एनालिसिस को पढ़ा, अल्टीमेट कॉन्स्टिट्यूएंट्स को पढ़ा, सिंपल कॉन्स्टिट्यूएंट्स को पढ़ा कि वो क्या होते हैं, फिर इनके मेथड्स को पढ़ा। आई होप आपने इसको अच्छी तरह से अंडरस्टैंड किया है, अगर आपको इसमें भी कहीं से प्रॉब्लम आ रही है तो आप जो है वो मुझे ज़रूर बताएं, इंशाल्लाह आप लोगों की वो प्रॉब्लम जो है वो बहुत जल्दी रिजॉल्व हो जाएगी। और इसके अलावा अगर आपको इसका कुछ एक्स्ट्रा मटेरियल भी चाहिए तो वो भी जो है वो आपको मिल सकता है,
आप खुद भी सर्च कर सकते हैं, लेकिन हो रेलिवेंट मटेरियल आप जो है वो गूगल्स पे अक्सर जब सर्च कर रहे होते हैं तो उसमें बहुत सारा मटेरियल जो होता है वो वेस्ट होता है। तो उसको जो है वो आप लोग काइंडली इतना ब्लाइंडली जो है वो फॉलो नहीं किया करें कि हाँ बस ये मिल गया यही वाला सही है। तो काइंडली जो दो तीन जगह से या 4-5 जो है वो जगह से उसको अच्छी तरह से सर्च करने के बाद जब आपको लगे कि हाँ ये सारा मटेरियल सेम है, देन आप उसको जो है वो कर सकते हैं कंप्लीट कि हाँ अब जो है ये ठीक लग रहा है। तो सेम चीज़ें आ रही हैं उसमें, सेम मेथड्स यूज़ हो रहे हैं, सेम रूल्स हैं, सेम डेफिनेशंस हैं कुछ, या फिर काफ़ी हद तक वो मैच कर रहा होता है। तकरीबन 80% तो हो जो सेम हो फिर आपको पता लगता है कि हाँ ये ठीक है। अच्छा, कुछ स्टूडेंट्स मैंने ऐसे भी देखे हैं जो सिर्फ और सिर्फ कह देते हैं कि हाँ जी हमें वहाँ से मिल गया और हम ये कर रहे हैं, लेकिन मटेरियल बिल्कुल फेक हो रहा हो, फेक होता है, उसमें कोई वो जो है सही मटेरियल यूज़ नहीं किया होता, बिल्कुल टोटली डिफरेंट होता है वो बुक से। ठीक है, तो इस तरह की चीज़ें ना हों, आप लोग खुद जो है वो काफ़ी अच्छे स्टूडेंट्स हैं, समझदार हैं, आपको पता है, तो काइंडली इन चीज़ों पर ज़रा गौर किया करें और काइंडली लेक्चर की डिस्कशन लाजमी किया करें, मुझे बताया करें कि आपको लेक्चर्स की समझ आ रही है या नहीं आ रही है। ओके, आज का लेक्चर जो था वो थोड़ा शॉर्ट है बिकॉज टॉपिक जो था वो लेंथी था, लेकिन इस एक चैप्टर में एक जो है वो टॉपिक कंप्लीट होता है और आई थिंक इसमें इतनी ही चीज़ें हैं जो इम्पॉर्टेंट थी जो कि आप लोगों ने पढ़ी हैं। तो इस टॉपिक को जो है वो यहीं पे कंप्लीट करते हैं और इंशाल्लाह तआला नेक्स्ट टॉपिक में जो है वो मुझे और भी कुछ प्रिपेयर करना पड़ेगा इससे रिलेटेड, बिकॉज सिंटैक्स की जो चीज़ें हैं, इसके जो टॉपिक्स हैं ना, वो इजीली जो है वो पीडीएफ में नहीं मिल रहे होते हैं या कोई और चीज़ों में, जिसमें मैं चाह रही कि स्टूडेंट्स के लिए भी इजी हो, उनको पढ़ना इजी लगे, कि इस तरह से एक प्रॉपर इमेज मिले और एक प्रॉपर विजन हो आप लोगों के पास कि आप लोग इजीली आप उसको व्यू कर सकें, प्रॉपर हैंड राइटिंग के साथ हो जैसे कि पीडीएफ में बुक्स वगैरह में होता है। अगर मैं बोर्ड पर जो है वो लेक्चर बना रही थी तब भी जो है वो इशूज़ आ रहे थे कि बोर्ड पे जो है वो स्टूडेंट्स को फोकस करना थोड़ा प्रॉब्लम हो रही थी उसमें, और इसके अलावा सेल से जो है वो होल्ड करना पूरे को और कवर करना पूरे बोर्ड को, वो वाकई एक टफ था काम। तो इस वजह से अब मैंने जो है वो लैपटॉप पे बनाने शुरू किए हैं, लेकिन ये टॉपिक जो है वो मुझे बुक में ज़्यादा जो है वो अच्छा बेटर यानी मुझे लगा है, और इसका मटेरियल बुक में बहुत अच्छा था इसलिए मैंने बुक में से बनाया। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट टॉपिक के लिए फिर जो है वो नेक्स्ट लेक्चर के साथ आऊँगी इंशाल्लाह, और तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, थैंक यू ऑल।